अल्लाह का कानून यह है कि आप हिदायत के रास्ते पर चलना चाहें, हिदायत का रास्ता खोजता चला जाएगा और हिम्मत आपको देता रहेगा। बढ़ते जाओ, बढ़ते जाओ, बढ़ते जाओ। गलत रास्ते पे जाना चाहते हैं, अल्लाह ताला वो खोल देगा। बेहयाई के रास्ते पर जाना चाहते हैं तो पहले बुर्का उतरेगा, फिर सर पर से चादर और दुपट्टा उतरेगा, फिर आपकी के बाजू जो है स्लीवलेस हो जाएंगे। होते होते कहां तक आप पहुंच जाएंगे हम नहीं कह सकते। मगर अभी औरत कहां पहुंच गई है, बिल्कुल लिबास से बाहर आना चाहती है, लिबास को तो बर्दाश्त करना नहीं चाहती अपने बदन के ऊपर। बहरहाल नेकी के रास्ता इख्तियार करोगे, फसनुयस्सिरुहु लिल-युस्रा, बदी का रास्ता इख्तियार करोगे, फसनुयस्सिरुहु लिल-उस्रा।